हेलो एवरीबॉडी। तो अभी हम देखने वाले हैं कि डी ट्रिपल एस बी जूनियर असिस्टेंट का एग्ज़ाम देख के जो आए हैं और आंसर की आ गई है। तो आंसर की तो पता है आपको, समझ ही नहीं आ रहा, तो आप कंफ्यूज हो रहे हो कि क्या करें क्या ना करें, कुछ समझ नहीं आ रहा। मैक्सिमम क्वेश्चन गलत लग रहे हैं। मुश्किल से मुश्किल आपको ना 60% क्वेश्चन जो आपने किए होंगे वो याद आ रहे हैं, लेकिन जो क्वेश्चन आपने गलत किया होगा वो ज़्यादा आपको हॉन्ट कर रहा होगा। तो कितना भी ब्रिलियंट माइंड हो, वो 70% से ज़्यादा क्वेश्चन याद नहीं रख सकता। ठीक है। तो अभी क्या करना चाहिए? व्हाट शुड यू डू, व्हाट शुड आई डू, मतलब एवरीबॉडी शुड डू। देखो, कन्फ्यूजन है, सबको है, बिल्कुल है। तो अगर कोई क्लियर कर दे कि कैसे क्या करना है आगे, क्योंकि बड़ी कन्फ्यूजन है। अब देखो, बात आती है कि कट ऑफ कितनी जाएगी, तो मैं टाइपिंग के लिए कट ऑफ बता दूँ और सब एक टांग से नाचने लग जाओ, तो उससे कोई मतलब है नहीं ना। इफ़ यू विल नॉट गेट इनटू फाइनल लिस्ट, तो उसका कोई मीनिंग नहीं निकलता। तो कट ऑफ बताएंगे। पहले हम देखते हैं कि किसको टाइपिंग नहीं करनी चाहिए, किसको कर देनी चाहिए। और सबसे बड़ा क्वेश्चन कि कितने परसेंट एरर अलाउड है, तो मैं आपको बता दूं। बहुत सिंपल, ज़्यादा मैथ नहीं बताऊंगा, बहुत सिंपल लैंग्वेज में। आपको टारगेट करनी है 35 की वर्ड पर मिनट, ठीक है। और 35 की वर्ड पर मिनट की स्पीड, और इसमें आपके एरर 5% से ज़्यादा नहीं होने चाहिए, नॉट मोर देन 5%। मतलब आपको 95% एक्यूरेसी रखनी है। इससे ज़्यादा अगर आपके एरर होंगे 5% से ज़्यादा, तो यू आर आउट। तो अगर आप स्क्रीन टू स्क्रीन कर रहे हो ना, स्क्रीन टू स्क्रीन कर रहा है कोई प्रैक्टिस, तो उसकी जो स्पीड होनी चाहिए वो होनी चाहिए मिनिमम 45 वर्ड पर मिनट। तब जाके पेपर टू स्क्रीन 35 पे टच करोगे आप। और उसमें आप अलाउड जो होगी एरर, वो 5% अलाउड होंगे। मतलब आपकी 95% एक्यूरेसी आनी चाहिए। मतलब 45 WPM ऑन स्क्रीन टू स्क्रीन, याद रखना, स्क्रीन टू स्क्रीन। और 95% एक्यूरेसी, दिस इज द बेस्ट जो आप कर सकते हो। दिस इज द बेस्ट एनालॉजी जो मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अब स्पीड कैसे इंप्रूव करें? देखो, तीन तरीके के लोग होंगे अभी स्पीड के केस में। पहला होगा बिल्कुल जीरो से स्टार्ट करने वाला, इसकी 0 WPM है, या फिर 6 to 15 WPM के बीच में, या 20 WPM वाले हैं, ठीक है। तो इनको बोलता हूँ मैं बिल्कुल ज़ीरो लेवल, जब 20 तक के वाले, मतलब बस एक उंगली से टाइप कर रहे होंगे। दूसरे होंगे, ये नंबर, इसको ए दे देते हैं, इसको कैटेगरी बी, जो टच कर रहे होंगे 30 to 35, स्क्रीन टू स्क्रीन की बता रहा हूँ मैं सारी। 35 और 40 भी टच कर रहे होंगे कभी कभी, लेकिन 30 से 35 तक की स्पीड वो टच कर रहे होंगे, ठीक है। तो ये इंटरमीडिएट है, कभी ना कभी इन्होंने टाइप की है, लेकिन अभी शुरुआत करके या फिर ये 30 to 35 लेके आ चुके हैं। और सी वाले जो हैं, थर्ड कैटेगरी में आते हैं, वो एडवांस है, प्रो हैं। उनकी मोर देन 35 WPM आ रही होगी स्पीड। अब इन तीनों में एक्यूरेसी जो आपकी आनी चाहिए वो 95% और 95% और 95%। आप किसी भी कैटेगरी से हो, ये बता रहा हूँ मैं आपको, 95% एक्यूरेसी आपकी होनी ही होनी चाहिए। क्लियर? अब यहाँ पे जो कैटेगरी ए है उसको क्या करना चाहिए, कैटेगरी बी को, कैटेगरी सी को। मैं दूसरे कलर से बताऊंगा आपको। देखो, जो कैटेगरी ए में है ना, उसको सबसे पहले अपनी स्पीड को इंक्रीज करना है। थोड़ी देर के लिए एक्यूरेसी को भूल जाओ, आप स्पीड कैसे भी करके 35 से ऊपर 35 टच करो। तो क्या करना है, एक ही चीज़ है जिसका नाम है प्रैक्टिस, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस। कितने घंटे प्रैक्टिस? कम से कम 1.5 घंटे से 2 घंटे, आपको 1 घंटे से 2 घंटे, मतलब मिनिमम 1.5 घंटा, एवरेज 1.5 घंटा आपको प्रैक्टिस करनी है। 2 घंटे करो, मैं बता रहा हूँ 3-3 घंटे भी करते हैं लोग। तो पहले कुछ भी करके स्पीड को 35, एक्यूरेसी को ऐसे नहीं कि जीरो एक्यूरेसी के साथ नहीं, मतलब 90 की लाइन में आपकी एक्यूरेसी रहनी चाहिए, लेकिन आपकी स्पीड बढ़नी चाहिए, 35 तक जानी चाहिए आपको कि स्ट्रोक। और हमेशा याद रखना, एक उंगली से टाइप नहीं करना, नहीं तो स्पीड अटक जाएगी, बढ़ेगी नहीं। आप कुछ भी कर लो, आपको सारी उंगलियों से जो टाइप होती है ना वो करनी है, ठीक है। जो सारी उंगलियों से हम टाइप करते हैं वैसा वाला। और जिनकी इंटरमीडिएट है, इनको तो कुछ भी नहीं करना, बस आपको मुश्किल से 10 मिनट के 2 स्लॉट, 10-10 मिनट के 2 स्लॉट अच्छे से। अब इनको काम करना है एक्यूरेसी पे, इनको 100% एक्यूरेसी फोड़नी है, और बस 10-10 मिनट के 2 स्लॉट में मारना है। और जिनकी 35 WPM और 95 एक्यूरेसी आ रही है, उनको सिर्फ एक
बार दिन में प्रैक्टिस करनी है 10 मिनट के लिए, और इनको भी 100% एक्यूरेसी रखनी है। अब कोई बोलेगा कि मेरी तो बिल्कुल ज़ीरो है, मतलब कभी आई नहीं, 35 तो आती नहीं है। मैं आपको बता रहा हूँ, मैंने जो टाइपिंग स्पीड की शुरुआत की थी वो करी थी 0 WPM, लिटरली 0 WPM, मतलब 5 WPM गई थी मेरी एक हफ्ते में। तो अभी मेरी जो स्पीड है वो है 65 WPM। तो मैं आपको बता सकता हूँ ये कि जीजीए का जो एग्ज़ाम था उसके लिए मैंने प्रैक्टिस की थी, उसमें मेरा एरर ज़्यादा था, स्पीड बहुत अच्छी थी, एरर थोड़े ज़्यादा हो गए थे। तो मैंने सिर्फ एक ही चीज़ की, मैंने सिर्फ और सिर्फ एक ही चीज़ की, उसका नाम है प्रैक्टिस। मैंने 8-8 घंटे टाइप किया है, क्योंकि हमको 21 दिन ही दिए गए थे, 21-20 से भी कम दिन थे हमारे टाइपिंग टेस्ट के लिए। तो 21 दिन के अंदर मैंने सिर्फ एक ही चीज़ की टाइप, 7 घंटे तक टाइप किया था मैंने। मुझे याद है मैक्सिमम 9 घंटे टाइप किया था मैंने। लेकिन आपको इतना नहीं करना, आपको सिर्फ और सिर्फ जो 0 पे है बिल्कुल, वो 65 पे भी जा सकता है। लिटरली मैं श्योर करके बोल रहा हूँ। कानों में आप ईयरफोन लगाओ, बोर हो रहे हो, गाना चलाओ, पॉडकास्ट चलाओ, क्योंकि थोड़ा डिस्ट्रैक्शन में ही आपको टाइप करनी है, क्योंकि वहाँ भी आपको फुल डिस्ट्रैक्शन मिलेगा। और आपको आवाज़ आती रहनी चाहिए आपके गाने की या किसी भी चीज़ की, और आपको बस प्रैक्टिस करते जानी, आपका आ जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं कि हु शुड स्टार्ट टाइपिंग सीरियसली। इसको तो देखो किसको करनी है, जिसको लग रहा है कि यूआर के अंदर यूआर के अंदर मेरा मतलब जो मार्क्स आ जाएगा वो 120 प्लस आ जाएंगे, और ओबीसी के अंदर जिसको लग रहा है कि मेरे मार्क्स 110 के ऊपर आ जाएंगे, ईडब्ल्यूएस में भी सेम 110 तक मेरा मार्क्स टच कर देंगे, और एससी में भी 105 से 110 जिसका टच कर देगा, मतलब 110 प्लस ही मानो। और एसटी में तो मैं बता रहा हूँ, जिसका 100 टच हो रहा है ना, वो फाइनल लिस्ट में आपको देखने को मिलेगा। तो जिसका 120 के ऊपर मार्क्स आ रहा है वो श्योर शॉर्ट टाइपिंग करो। ओबीसी में भी सेम, क्योंकि अब मैं आपको डेटा तो नहीं दिखा सकता, कागज वागज है बहुत सारे, तो मैं आपको सिंपल बता देता हूँ, मैंने खुद ने रीड किए हैं सारे डेटा, कि अगर 100 बच्चे टाइपिंग देने बैठते हैं डी ट्रिपल एस बी में, तो सिर्फ और सिर्फ उनमें से 40 बच्चे ही टाइपिंग टेस्ट पास करते हैं, मतलब 60 बच्चे टाइपिंग टेस्ट फेल कर जाते हैं। ये डेटा है, प्रिसाइज डेटा है ये। तो 100 में से सिर्फ 40% लोगों को ही वो लेते हैं, जितने भी बच्चे आएंगे उसमें से 40% लोग ही क्वालिफाई कर पाते हैं। दिस इज द हिस्ट्री, दिस इज द प्रीवियस डेटा। देखो एग्जाम में कट ऑफ ऊपर नीचे हो सकती है नंबर ऑफ वैकेंसी की वजह से, लेकिन ये तो स्किल टेस्ट है ना, इसमें तो आपको इतना मतलब श्योर होके ही जाना पड़ेगा ना। तो जिसका भी 40% से मतलब 40 WPM से कम आ रहा है स्क्रीन टू स्क्रीन, वो तो फेल होगा, मैं लिख के देता हूँ वो फेल होगा। स्क्रीन टू स्क्रीन जिसका 40 WPM से कम आ रहा है वो फेल होगा। जिसका स्क्रीन टू स्क्रीन अगर 45 टच कर रहा है ना, वो पास हो सकता है, यस, क्योंकि एक्यूरेसी भी मैटर करेगी ना। 5% से ज़्यादा एरर नहीं होने चाहिए, चाहे किसी भी कैटेगरी से हो। ये DSSP का रूल होता है। कैन आई क्लियर टाइपिंग, कई क्वेश्चन आ रहे हैं कि मैं तो 20 ही है मेरी, तो 10 ही है मेरी, तो क्या मैं टाइपिंग क्लियर कर सकता हूँ? मेरे मार्क्स बहुत आएंगे लेकिन टाइपिंग क्लियर होगी कि नहीं होगी? मैं आंसर दे देता हूँ इसका, यस, 1000%। कितना भी जीरो लगा लो, उतना परसेंट कर सकते हो, लेकिन एक शर्त पे, यू हैव टू इन्वेस्ट योर टाइम इन प्रैक्टिस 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 एज मच एज यू कैन। ठीक है, दिस इज द ऑल थिंग्स। अब आते हैं कट ऑफ पे। तो यूआर की जो कट ऑफ जाने वाली है मैं आपको बता देता हूँ, 140 प्लस माइनस 3। ठीक है, ओबीसी की जो कट ऑफ जाने वाली है वो 125 प्लस माइनस 3, और ईडब्ल्यूएस की 127 प्लस माइनस 3, एससी की 125 प्लस माइनस 3, एसटी की 100 प्लस माइनस 3। ठीक है, और किसी भी कैटेगरी की बची गई नहीं बची, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। और ये रो मार्क्स है, नॉर्मलाइजेशन आई डोंट नो नॉर्मलाइजेशन में कितना क्या बढ़े, दिस इज द रो मार्क्स। अगर ये कट ऑफ नहीं गई ना तो मैं चैनल डिलीट कर दूंगा। ठीक है, दिस इज द फाइनल वर्डिक्ट फ्रॉम माई साइड, दिस इज द रो मार्क्स। अब आप बोलोगे ऐसे कैसे हो सकता है, ऐसे तो हो ही नहीं सकता। अरे भाई सिंपल है, जब 2017 में वैकेंसीज थी ना, तो
ओबीसी की जो कट ऑफ थी 2017 में वैकेंसीज थी, ओबीसी की ओवरऑल वैकेंसीज 800 थी, ओवरऑल वैकेंसीज 800 थी, बढ़ के 800 हुई थी। तब जाके जो कट ऑफ थी, और कितने लोगों ने एग्ज़ाम दिया था, 50,000 लोगों ने एग्ज़ाम दिया था। तब जाके जो कट ऑफ थी, ओवरऑल वैकेंसी थी, ओबीसी की नहीं, ओवरऑल वैकेंसी 800 थी। तब ओबीसी की जो कट ऑफ गई थी फाइनल, वो गई थी आपकी 139, ठीक है। और अभी जो ओबीसी की बता रहा हूँ मैं, ये यूआर की आई थिंक 146 गई थी। तो अगर सिर्फ इतने पे, और अभी जो एग्ज़ाम देने वाले हैं वो 71,000 के करीब है, 71,000, ठीक है, अप्रॉक्सीमेटली, ठीक है। तो इसकी जो कट ऑफ जाएगी वो जाएगी आपकी, क्योंकि अब ओबीसी की वैकेंसी 800 के करीब है, तो ओबीसी की जो कट ऑफ जाएगी वो जाएगी, क्योंकि मीन होता है, एक मीन होता है, मीन मोड मीडियन पढ़ा होगा आपने ऐसे। तो जो टॉप में मार्क्स लाने वाले बच्चे होते हैं ना, वो गिनती के 100 होते हैं, लेकिन वैकेंसी 800 है, तो यहाँ के बच्चों को भी लेना पड़ेगा, मतलब इस नीचे वाले बच्चों को भी लेना पड़ेगा, तो कट ऑफ नीचे आ जाती है अपने आप। तो प्री की कट ऑफ तो बहुत ही कम जाएगी, 100 पे भी जा सकती है ओबीसी कट ऑफ। और जो लास्ट कट ऑफ जाएगी वो 125 रो मार्क्स +-3, ये मैं लिख के दे सकता हूँ, ठीक है। तो दिस इज द कट ऑफ सिनेरियो। I hope you got the point. If you have any doubt, please let me know in the comment section.